नमस्कार दोस्तों, रूट कॉज में आपका स्वागत है। ऑडेसिटी की मदद से अपनी आवाज को और इफेक्टिव और क्लियर कैसे बनाना है आज इस वीडियो में देखेंगे हम। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले ऑडेसिटी डाउनलोड करना पड़ेगा और ऑडेसिटी डाउनलोड करने के लिए मैंने एक वेबसाइट ओपन कर ली है google.com। यहाँ मैं लिख देता हूँ ऑडेसिटी डाउनलोड। तो ऑडेसिटी डाउनलोड सर्च करने के बाद मेरे पास जो पहला लिंक आता है वो डाउनलोड ऑडेसिटी का आता है। इसे मैं ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद आपको अपने सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से 64 बिट या 32 बिट जो भी सेटअप अप्रोप्रिएट हो उसे डाउनलोड कर लेना है। तो मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। मैंने सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से 64 बिट का सेटअप डाउनलोड कर लिया है। तो आप जैसा देख पा रहे हैं कि ऑडेसिटी डाउनलोड हो चुका है। इसके बाद मैं फोल्डर को ओपन कर लेता हूँ। डाउनलोड फोल्डर के अंदर मुझे ऑडेसिटी दिख रहा है, इस पर मैं डबल क्लिक करूँगा। डबल क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। इस पर कुछ नहीं, ओके पर क्लिक कर देना है, नेक्स्ट पर क्लिक करना है और नेक्स्ट करते जाना है। मेरे पास ऑडेसिटी पहले से डाउनलोडेड था, इसलिए मुझे एरर मैसेज आ रहा है। आपको शायद नहीं आएगा, इसलिए बिना कुछ सोचे आगे नेक्स्ट पर और इंस्टॉल पर क्लिक कर देना है। अब हम इस इंस्टॉलेशन प्रोसेस के पूरा होने का इंतजार करेंगे और जैसा कि आप देख पा रहे हैं इंस्टॉलेशन लगभग पूरा होने को है और ये कंप्लीट हो भी गया। अब हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और लॉन्च ऑडेसिटी को सिलेक्ट करके ओके पर क्लिक कर देंगे। इस तरीके से हमारा ऑडेसिटी ओपन हो जाएगा और ओपन होने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। ऑडेसिटी के ओपन होने के बाद आपको एक ऐसा ऑडियो क्लिप सिलेक्ट करना है जिसे आप एडिट या इम्प्रूव करना चाहते हैं। तो मैंने भी इसी तरीके का एक ऑडियो रिकॉर्ड करके रखा है आपके रेफरेंस के लिए। मैं उसे ओपन कर लेता हूं ऑडेसिटी में और ओपन करने के बाद हम उसे एडिट करेंगे। तो लीजिए, हमने ये सिलेक्ट कर लिया। आइए अब इस ऑडियो को एक बार हम सुन लेते हैं। एक बार की बात है, बीरबल दरबार में मौजूद नहीं थे। इसी बात का फ़ायदा उठाकर कुछ मंत्रीगण बीरबल के खिलाफ महाराज अकबर के कान भरने लगे। उनमें से एक कहने लगा, महाराज आप केवल बीरबल को ही। चलिए अब हम ऑडियो को एडिट कर लेते हैं। ऑडियो के स्टार्टिंग के 4-5 सेकंड हमें सिलेक्ट करने हैं जिससे हम एनवायरमेंटल नॉइज़ की प्रोफाइल ले सकें। इफेक्ट्स पर जाना है, नॉइज़ रिडक्शन पर क्लिक करना है और गेट नॉइज़ प्रोफाइल को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद पूरे ट्रैक को सिलेक्ट करना है, वापस से इफेक्ट्स पर क्लिक करना है और नॉइज़ रिडक्शन में जाकर के सिंपली ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करने के बाद हम देखेंगे कि नॉइज़ कुछ हद तक कम हो चुका है। अब हम जो है इफेक्ट्स पर वापस से जाएंगे और क्योंकि इसकी पिच बहुत कम है तो हम एम्पलीफाई करेंगे। एम्पलीफाई पर क्लिक करने के बाद सिंपली ओके पर क्लिक कर देंगे और आप देखेंगे ट्रैक की जो पिच है वो कुछ हद तक बढ़ चुकी है। अब एम्पलीफाई करने के बाद हमें कुछ और इफेक्ट्स डालने हैं, जैसे सबसे पहले कंप्रेस। तो हम इस ऑडियो को कंप्रेस कर देंगे, सिंपली कंप्रेस पर ओके पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट हमें क्या करना है, हमें वापस से इफेक्ट्स पर जाना है और कुछ प्रीसेट्स हमें अप्लाई करने हैं जिसके लिए हमें फ़िल्टर कर्व EQ के अंदर जाना होगा। फ़िल्टर कर्व EQ पे क्लिक करने के बाद हमें मैनेज में जाना है। मैनेज में हमें सबसे पहले जो है बास बूस्ट करना है। बास बूस्ट सिलेक्ट करने के बाद आप कुछ कस्टमाइजेशन चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ ओके पर सिंपली क्लिक कर दीजिए। अब इफेक्ट्स पर वापस से जाना है, फिर से फ़िल्टर कर्व EQ में जाना है और एक और प्रीसेट हमें सिलेक्ट करना है, दैट इज़ ट्रेबल बूस्ट। तो ट्रेबल बूस्ट आपको सिलेक्ट कर लेना है। फिर कोई कस्टमाइजेशन आप करना चाहें तो कर सकते हैं अपने हिसाब से, वरना ओके पर सिंपली क्लिक कर दीजिए। सिंपली क्लिक करने के बाद नेक्स्ट हमें जाना है इफेक्ट्स में वापस से और एक और इफेक्ट हम अप्लाई कर सकते हैं फ़िल्टर कर्व EQ से, जो कि स्पीच के लिए होता है ख़ास तौर पर। आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं अगर कोई स्पीच या कहानी आप सुना रहे हैं, अदरवाइज़ नहीं भी कर सकते हैं। सिंपली आपको ओके कर देना है और आगे बढ़ जाना है। अब आते हैं इफेक्ट्स के बाद, क्योंकि ये वॉइस इतना कुछ करने के बाद कई बार चुभने लगती है तो हमें इसे नॉर्मलाइज़ करना पड़ता है। तो हम एक और इफेक्ट डालेंगे नॉर्मलाइज़, और नॉर्मलाइज़ करने के बाद ऑडियो कुछ हद तक चेंज हो जाएगा। अब नॉर्मलाइज़ के बाद हमें एक और इफेक्ट अप्लाई करना है और उसके लिए हमें लिमिटर यूज़ करना है। तो लिमिटर में हमें हार्ड लिमिट सिलेक्ट करना है। ध्यान दीजिएगा, हमें हार्ड लिमिट सिलेक्ट करना है और हार्ड लिमिट सिलेक्ट करने के बाद डायरेक्टली ओके पर क्लिक कर देना है। ऑडियो पर इतनी सारी प्रोसेसिंग करने के बाद कई बार होता क्या है, स्टार्टिंग का जो नॉइज़ था वो नॉइज़ एक बार फिर से बढ़ जाता है। तो हम क्या करेंगे, इस नॉइज़ को फिर से सिलेक्ट करेंगे, दोबारा से नॉइज़ रिडक्शन करेंगे और गेट नॉइज़ प्रोफाइल पे चले जाएंगे। गेट नॉइज़ प्रोफाइल से होगा क्या कि हमारे पास नॉइज़ की प्रोफाइल आ जाएगी और अब हम उस पूरे ट्रैक को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद फिर से इफेक्ट्स, नॉइज़ रिडक्शन और फिर ओके पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि ट्रैक का नॉइज़ एक बार फिर से कुछ हद तक कम हो जाएगा।
अब हम इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं, जिस भी फॉर्मेट में चाहे उसमें सेव कर सकते हैं। तो मैंने फाइल पर क्लिक किया, एक्सपोर्ट पर क्लिक किया, और मैं चाहूँ तो इसे MP3 में एक्सपोर्ट कर सकता हूँ या फिर वेव फॉर्म में भी मैं एक्सपोर्ट कर सकता हूँ। मैं इसे MP3 में एक्सपोर्ट कर रहा हूँ और मैंने इसका जो है एक नाम दे दिया, बेसिकली Audacity-Edited MP3, और इसे सेव कर लेता हूँ। सेव करने से पहले आपको डिटेल्स चाहिए, ये ऑडियो आपने कब रिकॉर्ड किया, क्यों रिकॉर्ड किया, क्या इसका जॉनर था, सब आप इन्फॉर्मेशन दे के इसे सेव कर सकते हैं। क्योंकि मैंने अब ऑडियो सेव कर लिया है, तो सेव करने के बाद अब हम देखेंगे कि पहले जो हमने ऑडियो, जो प्लेन ऑडियो था हमारे पास, जो ऑडियो रिकॉर्ड किया गया था, उस ऑडियो में और एडिट करने के बाद जो ऑडियो एक्सपोर्ट हुआ है उस ऑडियो में क्या डिफरेंस है। तो आइए सुनकर देखते हैं। एक बार की बात है, बीरबल दरबार में मौजूद नहीं थे। इसी बात का फायदा उठाकर कुछ मंत्रीगण बीरबल के खिलाफ दोस्तों, अब ये ऑडियो क्लियर तो है, लेकिन क्योंकि ये कहानी है तो कहानी सुनने में मज़ा भी आना चाहिए। तो हम कहानी के अनुसार इको का इफेक्ट और अप्लाई करेंगे। तो इफेक्ट पर जाएंगे, इको सिलेक्ट करेंगे और ओके पर सिंपली क्लिक कर देंगे। और क्लिक करने के बाद ऑडियो को एक्सपोर्ट कर लेते हैं, और एक्सपोर्ट करने के बाद हम फाइनल ऑडियो को सुनेंगे। तो सिंपली फाइल्स पे क्लिक करना है, फाइल पे क्लिक करने के बाद एक्सपोर्ट पर, और जैसे पहले किया था वैसे ही MP3 में हम इसे एक्सपोर्ट कर लेंगे। इस बार मैं इसे Audacity-Eco का नाम दे दे रहा हूँ और सेव कर देता हूँ। सेम इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना है नहीं करना है वो आपके ऊपर है। प्रोवाइड करके सेव करना चाहते हैं सेव कर दीजिए, नहीं करना है तो ओके पर क्लिक करके डायरेक्टली सेव कर दीजिए। आइए अब ऑडियो विद इको सुनते हैं। एक बार की बात है, बीरबल दरबार में मौजूद नहीं थे। इसी बात का फायदा उठाकर कुछ मंत्रीगण बीरबल के खिलाफ महाराज अकबर के कान भरने लगे। उनमें से एक कहने लगा, महाराज, आप केवल बीरबल को ही हर जिम्मेदारी देते हैं और हर काम में उन्हीं की सलाह ली जाती है। इसका मतलब यह है कि आप हमें अयोग्य समझते हैं, मगर ऐसा नहीं है, हम भी बीरबल जितने ही योग्य हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और आगे भी ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।